क्या आपने कभी छींक को जबरदस्ती रोक दिया है? ऐसा बिल्कुल मत कीजिए। छींक रोकने से आपके सिर के अंदर जबरदस्त दबाव बनता है। ये दबाव आपकी आंखों या यहाँ तक कि दिमाग की नसें फाड़ सकता है। छींक रोकने से कानों को नुकसान भी हो सकता है। कभी कभी सुनने की क्षमता घट जाती है। कभी कभी साइनस फटने जैसे गंभीर मामले भी सामने आते हैं। छींक एक प्राकृतिक प्रक्रिया है। इसे रोकना शरीर के लिए खतरा है। छींके जरूर, लेकिन रुमाल या कोहनी में, ताकि दूसरों को नुकसान न हो। छींक रोकना छोड़ो, शरीर को राहत दो। शरीर तुम्हारा एहसान मानेगा। और हेल्थ टिप्स के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब करें।